गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, वेलकम टू योर ऑनलाइन क्लासेस। एज इन लास्ट क्लास वी हैव स्टार्टेड सप्लीमेंट्री बुक चैप्टर फर्स्ट द लॉस्ट चाइल्ड। सो बिफोर गोइंग अहेड लेट हैव अ शॉर्ट रिविजन। सो इन दिस चैप्टर देयर वॉज अ चाइल्ड हु वॉज गोइंग टू फेयर विद हिज पेरेंट्स। सो फर्स्ट वी आर डिस्कसिंग हिज वे टू गो फेयर। रस्ते में जो जो उसने देखा वो डिस्कस करेंगे। फर्स्ट ही हैज सीन द टॉय शॉप where he demanded for toys but his parents say no, and then mustard fields, then dragonflies, and afterwards what? Now we will read. Okay, next paragraph. A shower of young flowers fell upon the child as he entered the group, and forgetting his parents he began to gather the raining petals in his hands. But lo, he heard the cooing of doves and ran towards his parents, shouting, "The dove, the dove!" The raining petals dropped from his forgotten hands. So after seeing many things on his way when he entered, so some flowers gir gaye us child ke pe, kuch flowers gire to bahut khush hua, he was very happy, he was playing with petals aur wo petals ko ikhatta karne ki koshish kar raha tha। पर जैसे वो थोड़ा और पास गया तो उसे डव्स दिखी तो वो डर गया। ही वॉज वेरी फियर्ड फ्रॉम द डव। देन ही गोज टूवर्ड हिज पेरेंट्स और पेरेंट्स को बोल रहा था मुझे बचाओ, एज ही वॉज वेरी फ्राइटेंड, बहुत डरा हुआ था, अफ्रेड था बहुत ज़्यादा डव से। देन हिज पेरेंट्स ऑल्सो कॉल्ड हिम, कम चाइल्ड कम, कम चाइल्ड कम। दे कॉल्ड द चाइल्ड हु हैड नाउ गॉन रनिंग इन वाइल्ड कैपर्स राउंड द बनियान ट्री, and gathering him up they took the narrow winding footpath which led to the fair through the mustard field। फिर वो चाइल्ड को बुला रहे थे और फिर उन्होंने क्या देखा, बनियान ट्री देखी, उसके बाद उन्होंने क्या देखा, रास्ता थोड़ा सा हट गया है, फुटपाथ कंप्लीट हो गया है और फेयर की एंट्रेंस आ गई है। नाउ लेट्स रीड द नेक्स्ट पैराग्राफ। दे नियर द विलेज द चाइल्ड कुड सी मेनी अदर फुटपाथ फुल ऑफ थ्रॉन्ग्स converging to the whirlpool of the fair, and felt at once repelled and fascinated by the confusion of the world he was entering। So यहाँ पर when he entered fair में enter हो रहे थे तो उसने देखा और footpath देखे जिसका सारा connection fair में ही था, सारे roads fair पर जाके ही complete हो रहे थे। So again बहुत fascinated था, attracted था, confused था, क्योंकि इतनी सारी चीज़ें थी और वो एक fair में enter हो रहा था। Now let's read the second paragraph. A sweetmeat seller hawked gulab jamun, rasgulla, barfi, jalebi at the corner of the entrance, and a crowd pressed round his counter at the foot of an architecture of many colored sweets decorated with leaves of silver and gold. The child stared open-eyed and his mouth watered for the barfi that was his favorite sweet. I want that burfi, he slowed murmured, but he half knew as he begged that his plea would not be heeded because his parents would say he was greedy. So without waiting for an answer he moved on. So sweet meter means जो कि मिठाई बेचने वाला है, hawked means चिल्लाना, जोर जोर से एक ही चीज को बार बार बोलना, और begged means request करना, पी ऑल्सो मीन्स रिक्वेस्ट, मर्मर मीन्स अपने आप में बोलना। सो हेयर जब वो एंटर हुआ तो कॉर्नर में एक स्वीट शॉप थी जहाँ पे बहुत सारी वेराइटीज़ थी स्वीट की, और उसमें चाइल्ड की फेवरेट थी बर्फ़ी, और उसे लगा भी मैं रिक्वेस्ट करूँ अपने पेरेंट्स से, पर एज यू नो अभी तक उसके पेरेंट्स ने कोई डिमांड पूरी नहीं की। सो ही थॉट कि वो अब ये वाली भी पूरी नहीं करेंगी, इसलिए उसने खुद ही वो आगे मूव हो गया। Now next paragraph, a flower seller hawked a garland of gulmohar, a garland of gulmohar. The child seemed irresistibly drawn. He went toward the basket where the flowers lay heaped and half murmured, I want that garland, but he knew his parent would refuse to buy him those flowers because they would say that they were cheap. So without waiting for an answer he moved on. एज हमने पहले पढ़ा बर्फ़ी के लिए उसके पेरेंट्स को मना करेंगे क्योंकि वो उसे ग्रीडी समझेंगे। सो नेक्स्ट शॉप जैसे ही थोड़ा आगे बढ़े तो उन्हें एक फ्लावर सेलर मिला जिसके पास गुलमोहर का प्लांट था,
और चाइल्ड ने भी सोचा कि मुझे लेना चाहिए, और फिर वो बड़बड़ा रहा था कि आई वॉन्ट द फ्लावर, आई वॉन्ट द फ्लावर, पर उसे पता था कि उसके पेरेंट्स रिफ्यूज़ मीन्स मना कर देंगे, सो एज़ कि वो बहुत चीप है, बहुत सस्ते हैं। सो फिर से उसने बिना रिक्वेस्ट करे वो आगे बढ़ गया। अ मैन स्टूड होल्डिंग अ पोल विद येल्लो, रेड, ग्रीन एंड पर्पल बैलून्स फ्लाइंग फ्रॉम इट। द चाइल्ड वॉज सिंपली कैरिड अवे बाय द रेनबो ग्लोरी ऑफ देयर सिलिकन कलर्स एंड ही वॉज फिल्ड विद एन ओवरवेलमिंग डिजायर टू पजेस देम ऑल, बट ही वेल न्यू हिज पेरेंट्स वुड नेवर बाय हिम द बैलून्स बिकॉज दे वुड से ही वॉज टू ओल्ड टू प्ले विद सच टॉयज, सो ही वॉक्ड ऑन फर्दर। सो अगेन एज पहले उसने स्वीट का सोचा पर मना, खुद ही आगे बढ़ गया, फिर उसने फ्लावर्स का सोचा फिर खुद ही आगे बढ़ गया। देन नेक्स्ट वॉट हैपन्ड कि एक मैन खड़े थे साइड से, बहुत सारे बैलून्स थे उनके पास पोल में, तो देन अगेन इतने सारे बैलून्स अलग अलग कलर्स के देख के वो एक्साइटेड हो गया, पर उसे पता था कि मैं पेरेंट्स से डिमांड करूँगा तो फिर वो मना कर देंगे क्योंकि उन्हें लगेगा कि मैं बहुत बड़ा हूँ उस बैलून्स को प्ले करने के लिए। सो अगेन वो आगे बढ़ गया। नेक्स्ट पैराग्राफ, अ स्नेक चार्मर स्टूड प्लेइंग अ फ्लूट टू अ स्नेक विच कॉइल्ड इटसेल्फ इन अ बास्केट, इट हैड रेस्ड इन अ ग्रेसफुल बेंड लाइक द नेक ऑफ स्वान व्हाइल द म्यूजिक स्टोल इनटू इट्स इनविजिबल एयर लाइक द जेंटल राइपलिंग ऑफ एन इनविजिबल वाटरफॉल। द चाइल्ड वेंट टूवर्ड द स्नेक चार्मर बट नोइंग हिज पेरेंट्स हैड फॉरबिडन हिम टू हियर सच कोर्स म्यूजिक एज द स्नेक चार्मर प्ले, he proceeded further. There was a roundabout in a full swing, men, women, children carried away in a whirling motion, shrieked and cried with dizzy laughter. The child watched them intently and then he made a bold request, I want to go on a roundabout, please father, mother. So उसने इतनी सारी चीज़ें देखी फियर में, नेक्स्ट उसने एक स्नेक चार्मर देखा। स्नेक चार्मर मीन्स जो स्नेक के लिए इंस्ट्रूमेंट म्यूजिक बजाते हैं फ्लूट से, तो स्नेक मूव कर रहा था तो वो बहुत एक्साइटेड हो गया देखकर, उसकी जो नेक थी स्नेक की वो मूव कर रही थी म्यूजिक पे, तो वो अगेन चाहता था कि मैं जाऊँ म्यूजिक सुनूँ, पर उसे पता था कि पेरेंट्स मना कर देंगे ऐसा कोर्स म्यूजिक, कोर्स मीन्स जो कि अच्छा नहीं माना जाता वो सुनने के लिए। फिर उसने स्विंग देखा, एज एवरीबडी इन फेयर स्पेशली चिल्ड्रंस गो टू स्विंग्स, झूलों को, स्विंग को बेसिकली झूला कहा जाता है, तो सब थे वहाँ पे मैन, वुमेन, चिल्ड्रंस सब स्विंग्स में घूम रहे थे और हंस रहे थे। चाइल्ड ने बहुत देखा और फाइनली रिक्वेस्ट करी अपने पेरेंट्स से, प्लीज़ आई वॉन्ट टू गो, बट अगेन। नाउ नेक्स्ट पैराग्राफ, देयर वॉज नो रिप्लाई, He turned to look at his parents, they were not there ahead of him. He turned to look on either side, they were not there. He looked behind, there was no sign of them. Now here comes a twist. वो reply जब मांग रहा था swings के लिए, but कोई reply नहीं आया क्योंकि वहाँ उसके पास parents थे ही नहीं। उसने सब जगह देखा, left, right, हर side में देखा, but parents were not there. Okay, so now we will meet in next class. Thank you.